तो भाई पीसी बिल्ड वाले जैसा नाम बखान करता है बिल्कुल वैसा ही काम करते हैं पीसी बिल्ड करने का। तो आज बस पीसी बिल्ड करेंगे और देखते हैं कैसा बनता है। करें फिर चालू बिल्ड करना। ठीक है भाई। वैसे इस चैनल का पहला पीसी बिल्ड हो रहा है। करें फिर चालू। Thousand years later. ओ भाई क्या ही सही बिल्ड निकल के आया है। तो अब थोड़ी तकनीकी बातचीत कर ले। तो इसमें जो कंपोनेंट्स में हमने प्रोसेसर लगाया है वो है i5 का 12400F प्रोसेसर, जो कि 6 कोर 12 थ्रेड का प्रोसेसर है। ग्राफिक कार्ड में हमने लगाया है RTX 3060 ग्राफिक कार्ड, जो कि 12 GB का GDDR6 ग्राफिक कार्ड है। साथ ही में XPG की लेंसर ब्लेड DDR5 5600 मेगाहर्ट्ज क्लॉक स्पीड वाली 16 GB की सिंगल रैम स्टिक लगाई है। उसके साथ औरस की Gen 4 NVMe M.2 SSD लगाई है, जिसकी रीड स्पीड 73 Mbps है और राइट स्पीड कुछ 6000 अप्रॉक्सीमेटली है। मदरबोर्ड में हमने लगाया है Asus का AYW B760M वाईफाई वाला मदरबोर्ड। MSI की मैग 650 वॉट की पावर सप्लाई लगाई है। साथ ही में एंटी स्पोर्ट्स का क्रिस्टल X2 कैबिनेट। लगता तो प्यारा है। अब कैबिनेट में जो IO पोर्ट्स आते हैं उनकी फ़ोटो ये रही, और डिटेल्स के लिए वीडियो पॉज करके देख लेना। साथ ही में जो मदरबोर्ड के पीछे के जो पोर्ट्स हैं और डिस्प्ले पोर्ट जो है जो ग्राफिक कार्ड में है, उनकी फ़ोटो ये रही। और इसमें भी आपको थोड़ा डिटेल में जानना हो तो वीडियो पॉज करके आप देख सकते हैं कौन कौन से पोर्ट्स हैं। नाउ लेट्स टॉक अबाउट परफॉर्मेंस में थोड़े बेंचमार्क रन करें हमने, तो उसके स्कोर देखते हैं क्या क्या आए हैं। तो सबसे पहले जो बेंचमार्क रन करा है वो हमने करा है Cinebench R23, जो कि मतलब आपके CPU की परफॉर्मेंस टेस्ट करता है। उसमें मल्टी कोर स्कोर निकल के आया हमारा 11,645 पॉइंट्स, और सिंगल कोर जो निकल के आया है वो है 1636। तो मतलब CPU अच्छा खासा पावरफुल है। प्लस मैंने इस प्रोसेसर के ऑनलाइन भी ये Cinebench R23 के टेस्ट देखे थे, तो उसमें जो मल्टी कोर स्कोर निकल के आया है और सिंगल कोर स्कोर निकल के आया है वो अप्रॉक्सीमेटली इसके आसपास ही है। नेक्स्ट हमने निकाला है Cinebench 2024 का स्कोर। तो उसमें जो मल्टी कोर स्कोर निकल के आया है वो आया है 656 पॉइंट्स, और CPU के सिंगल कोर का स्कोर निकल के आया है 98 अप्रॉक्स। और जो GPU का स्कोर निकल के आया है वो 8200 पॉइंट्स निकल के आया है। अभी इस सिस्टम पे यही स्कोर्स निकले हैं, और मैंने ऑनलाइन चेक करा था 12400F के लिए, क्योंकि आई डाउट कि इतने कम स्कोर्स निकल के आ रहे हैं, इसलिए मैंने ऑनलाइन चेक करा था। तो ऑनलाइन मेरे को ये Cinebench 2024 का कोई टेस्ट मिला नहीं था। तो अब कोई और यूज़ कर रहा है 12400F और 3060 के साथ, वो कमेंट करके बताना फिर कि कितना स्कोर निकल के आया है, दूसरे ऑडियंस को हेल्प हो जाएगी। नाउ नेक्स्ट अप वी हैव Geekbench 6। जो सिंगल कोर स्कोर निकल के आया है वो आया है 2200 अप्रॉक्स, और मल्टी कोर निकल के आया है 9500 अप्रॉक्स। नेक्स्ट अप वी हैव Geekbench 6 का OpenCL टेस्ट, जो कि ग्राफिक कार्ड की परफॉर्मेंस टेस्ट करता है। तो उसमें अपने 91,000 के अप्रॉक्स स्कोर निकल के आया है, विच इज़ अ गुड स्कोर।
बस अब गेम टेस्ट हम करना चाह रहे थे, ऑब्वियसली गेमिंग ऑडियंस है, गेमिंग पीसीज बनाते हैं, गेम टेस्ट करना बनता था, बट अभी इस वीडियो के लिए गेम टेस्ट नहीं करा है उस। तो फाइनल कंक्लूजन में मैं यही कहना चाहूँगा कि भाई 12400 है, 65 से 70 हज़ार के बीच में ये पूरा सिस्टम बना है। उस हिसाब से परफॉर्मेंस जो निकल के आ रही है, सिनेबेंच R23 के टेस्ट जो निकल के आए और Geekbench 6 के टेस्ट निकल के आए, दीज आर गुड स्कोर्स। कंसिडर करना है आप कर सकते हैं ज़रूर। सब्सक्राइब कर लेना, लाइक कर देना, फटाफट ग्रो करेंगे फिर। आदियोस।